हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। होप यू ऑल आर गुड। तो आज का ये जो वीडियो है ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और छोटा रहेगा, ज़्यादा भीड़ बड़ा मैं नहीं रखूँगी। लास्ट वीडियो में मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि डॉक्टर जो भी मुझे नुस्खा बताएगी ना खांसी के लिए वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी, ताकि किसी भी लेडी को अगर प्रेगनेंसी में खांसी हो रही है ना तो ये उसको हेल्प कर सके। क्योंकि प्रेगनेंसी में हम लोग ज़्यादातर जो मेडिसिन रहती है ना, स्ट्रॉन्ग मेडिसिन, वो नहीं ले सकते। मेरे साथ भी कुछ यही हुआ। डॉक्टर ने जो मुझे मेडिसिन दी थी ना उससे मुझे बिल्कुल भी आराम नहीं आ रहा था। और सेकेंड ट्राइमेस्टर तो मेरा इतना बुरा था कि मैं आपको नहीं बता सकती कि मतलब मुझे ना दिन में 7 to 8 पैंटीज चेंज करनी पड़ती थी। अब आप सोच लो, उससे अंदाज़ा लगा लो। अगर आप भी इस तरह की प्रॉब्लम्स से फेस कर रहे हो ना तो आप ये छोटा सा नुस्खा ज़रूर से आजमाइएगा। वीडियो को पूरा देखना। तो मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। अभी मैं सुबह मॉर्निंग में उठ के ना ब्रश करके गन्ना चूस लिया था यहाँ पे। उसके बाद फिर हस्बैंड बोलने लगे कि आज हम मूली के परांठे खाएंगे, काफ़ी टाइम हो गया है। तो बस उन्होंने क्रश करने में मूली को, यानी कि ग्रेट करने में मेरी हेल्प की, क्योंकि मुझसे भी उतना नहीं होता है। गिर गई थी, हाथ पे चोट लग गई थी, तो हाथ में ना मेरे अंगूठे में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई। इससे मुझसे ना उतना हार्ड जो काम रहता है वो बिल्कुल भी नहीं होता है। तो हस्बैंड बोले कि मैं पहले शेक बना देता हूँ, शेक पी के फिर तुम बनाना, ऐसे मत खाली पेट लग जाना। इतना मैंने यहाँ पे मूली वगैरह घसने की तैयारी करी है, इतना वहाँ हस्बैंड ने शेक बना दिया है। तो बस हस्बैंड के शेक बनाने के बाद वो ही मूली घिसेंगे और फिर मैं शेक पी लेती हूँ। शेक पीने के बाद हम दोनों ने मिलके पराठे बनाए हैं, क्योंकि ज़्यादा लॉन्ग टाइम मैं खड़ी भी नहीं हो पाती हूँ। मतलब कोई भी एक पोजीशन ना हो नहीं पाती है, चाहे खड़े होना हो, चाहे बैठना हो, चाहे लेटना हो। आप लोगों को मालूम है इस कंडीशन में होता ही है ये सब। गर्मा गर्म पराठे खाने के बाद ना फिर मैं आपको बताती हूँ कि हम लोगों ने मतलब जो मेरे को डॉक्टर ने ट्रीटमेंट बताया था वो क्या था। खाना खाने के बाद मैंने अपने पहले मल्टीविटामिन्स भी ले लेती हूँ, ये ना हो कि फिर मैं भूल जाऊँ। और एक बार भूल गई ना तो पूरा दिन जो है वो मेरा ऐसे ही निकल जाता है। फिर रात को कैल्शियम आयरन एक साथ हम लोग नहीं ले सकते, ये चीज़ भी आपको मालूम होगी। तो चलिए मैं बताती हूँ आपको क्या करना है। अगर आपके पास घर में अमरूद है, नहीं तो मार्केट से ले आइए। पका हुआ अमरूद चाहिए हमें, जो येलो अमरूद रहता है ना वो वाला, वो अमरूद लेके आइए। जिस तरीके से हम लोग बैंगन को भूनते हैं ना, सेम उसी तरीके से आपको उसको भूनना है, स्लो फ्लेम पे। ज़्यादा तेज़ आंच नहीं करनी है। ये मैंने पहले सुना था लेकिन मैंने कभी करके नहीं देखा था, तो मुझे लगता था शायद ऐसे ही होगा। लेकिन जब मुझे मेरी डॉक्टर ने भी सजेस्ट किया ना कि आरती ये तुम्हें 100% जो है वो अफेक्ट लेके आएगा, तो इसने बहुत अच्छा काम किया है। मैं ऐसा नहीं बोलूँगी, देखो मेरी खांसी मुझे अभी भी है, बिल्कुल फिनिश नहीं हुई है, क्योंकि मैं ये नुस्खा ना एक ही बार कर पाई। लेजीनेस इतनी हो रखी है बॉडी में, दोबारा वो चीज़ें होती ही नहीं है। तो मैंने इसको इस तरीके से ना भून लिया है। उसके बाद ये छिलका इसका इस तरीके से पील कर दिया है। गरम गरम में ही छिलका निकालोगे तो अच्छे से निकल जाएगा। उसके बाद ना आपको इसके ऊपर सॉल्ट डाल के, ब्लैक सॉल्ट डाल लीजिए, चाट मसाला डाल लीजिए, उस तरीके से डाल के खाइए। तो ये आपकी खांसी को बिल्कुल रफ़ा दफ़ा कर देगा। ऑलमोस्ट जो खांसी है मतलब वो मैं ये कह सकती हूँ कि फिनिश हो भी गई है और नहीं भी। क्योंकि पहले जो मेरा हाल था, बुरा हाल, कि दिन में मेरा इतने टाइम बाद यूरिन लीक हो जाना, पैंटीज चेंज करना, वो अब नहीं है। वो उससे मुझे थोड़ा सा छुटकारा मिल गया है। हाँ, थोड़ी सी ना जैसे धसक उठती है ना, कई बार धसका उठ जाता है, वो वाला थोड़ा सा अभी है। और मुझे लग रहा है ये खांसी नहीं है, ये शायद कोई ना कोई इन्फेक्शन है। ये वाला ट्रीटमेंट ना आप अपने घर में बच्चे बूढ़े किसी को भी दे सकते हैं। और आप प्रेग्नेंट हैं तो और भी ज़्यादा बेस्ट है कि आपको दवाई नहीं लेनी पड़ेगी। ये ट्राई करके बताइएगा कमेंट करके कि हाँ ये आपको हेल्पफुल रहा या नहीं रहा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।